सत श्री अकाल जी। मैं नवदीप सिंह वैल्डर इंस्ट्रक्टर बाबा फरीद ITI कुचोगला। अज का जो मेरा टॉपिक है मेरा विषय वा वो आ वैल्डिंग पोजीशन के बारे। जिस तरह आप पिछली वीडियो के गल की भी पोजीशनस बारे, ठीक है, वो भी आप यही गल करी सी भी भी कादियां पोजीशन सीगियां, एक प्लेट वैल्डिंग दियां, दूसरा पाइप वैल्डिंग दियां, भी आप किहड़ी पोजीशन दे विच आपां वैल्डिंग करनी आ, ठीक है। तो नाल तुहानूं दस्सिया सीगा भी जिहड़ी पोजीशन आ गई, भी पोजीशन दे नाल जिहड़ी मेन गल दसी सी तुहानूं वो ये दसी सीगी भी जिहड़ा F अते G हुंदा, यानी कि 1G 2G 3G, ठीक है, 4G 5G जिवें जिस तरह भी हुंदा हैगा, ठीक है। तो दूसरा दस्सिया सी तुहानूं मैं भी जिहड़ा F हैगा, F की हुंदा ते G दा की मतलब दस्सिया सी, वो मैं पहला तुहानूं पिछली वीडियो दे विच मैं दस चुकिया। तो अज उसका अपना दूसरा पार्ट है जोड़ा उस आप प्लेट वैल्डिंग की गल की पोजीशन, ठीक है। दूसरा जो पार्ट आ वो आगा पाइप वैल्डिंग पोजीशन के बारे में, जी आप पाइप वैल्डिंग पोजीशन किमें कर सकते हैं, ठीक है, किहड़े तरीके होंगे करने, ठीक है। जिवें मैं तुहानूं दस्सिया सीगा भी प्लेट वैल्डिंग दे विच भी वो बिल्कुल सेम आ ते पाइप वैल्डिंग दे विच भी सेम आ। वैल्डिंग पोजीशन जो दोनों ही की होंदियां गया ग्रूव ते फ्लैट पोजीशन होंदियां। ग्रूव वैल्डिंग, दूसरा की हुंदा गा फिलेट वैल्डिंग, पोजीशन, ठीक है। ग्रूव दे विच की सीगा जिहड़ा तुहानूं मैं दस्सिया सी पिछली वीडियो दे विच भी IG हुंदा 1G 2G 3G 4G, ठीक है, जिवें कि हुंदा 1G 2G 3G 4G 5G 6G, ठीक है, 5G 6G, ठीक है। इस तरह होंदा है जिहड़ा अपना फ्लैट अपनी फिल्ट वैल्डिंग होंदी है, जिहड़ी आपां फिल्ट वैल्डिंग करते हैं वो की होंदी है 1F 2F 3F, ठीक है, 4F, ठीक है। इस तरह होंदी है वो जिहड़ी कि आपां करते हैं। जी आप G बोलते सी, आप G का मीनिंग से वो की है ग्रूव, जिहड़ा F सी 1F या 2F ਉਹਦਾ मतलब होंदा है फिलेट होंदा, ठीक है। जिहड़ा 1 होंदा 2 होंदा 3 होंदा 4 होंदा 5 या 6 होंदा, ठीक है, वो की होंदियां वो अगे ओहदियां पोजीशन च होंदियां, जिवें अपनियां 3 या 4 पोजीशन होंदियां फ्लैट, हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल ते ओवरहेड, ठीक है। उस तरह ही की है 1 2 3 4 वही पोजीशन हैं। तो अज आप पाइप वैल्डिंग पोजीशन की गल कर रहे हैं, तो ये भी कितने तरह की होंगी है, ये भी 4 तरह की होंगी है, 4 प्रकार की होंगी है। जी पाइप पोजीशन होंगी है जिवें होंगी है 1G 2G, ठीक है, 1G हो गया 2G हो गया तो 5G ते 6G, ठीक है। ये होंगी अपन पाइप वैल्डिंग पोजीशन, ठीक है। जी आप पाइप वैल्डिंग कर सकते हैं तो वो आप 4 पोजीशन 2G 1G 2G 5G और 6G ये कर सकते हैं, ठीक है। उस तो बाद इन्हों का की मतलब आ 1G का भी आप कर तो सकते हैं वैल्डिंग, पर की है भी 1G है वो कि पोजीशन का, तो मैं वो बारे गल करूँगा। तो बिल्कुल सेम ही है भी जी 1G आ 1G की होंदा गा 1G होंदी तो फ्लैट पोजीशन ही है, ठीक है, पर ये जी प्लेट की सॉरी पाइप की आप रोटेटेशन होंदी है वो करनी होंदी है, रोटेशन करनी होंदी है, ठीक है, रोटेशनल होंदी है, ठीक है, फ्लैट के नाल रोटेशनल होंदी है, ठीक है, रोटेशनल होंदी है ये। तो दूसरी की है होंदी की है होंदी फ्लैट वैल्डिंग ही है, ठीक है। तो दूसरी केड़ी आ गई 2G आ गई अपनी जी पाइप वैल्डिंग है हॉरिजॉन्टल, ठीक है, एंड वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल पोजीशंस आ गई, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, ठीक है। कादी आ गई है पाइप हॉरिजॉन्टल, ठीक है, पाइप जिस हॉरिजॉन्टल पर वैल्डिंग केड़ी करदे आपां
वर्टिकल तरीके दे नाल करते हैं हॉरिजेंटल रख के। ठीक है, किवें किस तरह रखते हैं आपां हॉरिजेंटल आपां रखते हैं, मान लो आ पाइप अपने कोले, ठीक है, एक ही अपनी पाइप आ गई। ठीक है, तो हमने पाइप आपां रखी आपां हॉरिजेंटल तरीके दे नाल ते वेल्डिंग करिए इहदे च वर्टिकल तरीके दे नाल। ठीक है, जिवें मान लो पाइप का आपां बट जॉइंट लगाया, ठीक है, इस तरह दो पाइप लईआं, ठीक है, उदों की रखिया आपां हॉरिजेंटली, पर जिहड़ी उहदे च वेल्डिंग करी आ, ठीक है, जिहड़ी वेल्डिंग करी आ ओह किहड़ी करी आपां वर्टिकल तरीके दे नाल करी आपां सज्जे तो खब्बे वाल नूं करी है, लैफ्ट टू राइट जां राइट टू लैफ्ट। ठीक है, इस तरीके दे नाल की करी आपां वेल्डिंग करी है लैफ्ट टू राइट टू लैफ्ट, तां करके किहड़ी है पाइप हॉरिजेंटल वर्टिकल पोजीशन दा पोजीशंस। ठीक है, समझ लगी 2G का की मतलब है पाइप हॉरिजेंटल वर्टिकल पोजीशन। जिस तरह मैं तुहानू ये वीडियो दे विच डायग्राम बना के दिखा चुकिया। तीसरा नंबर हैगा 5G। ठीक है, 5G की हुंदागा 5G हुंदागा भी जिहड़ी अपनी पाइप आ गई, ठीक है, वेल्डिंग करनी आ वो की आ वो पाइप चारों पासों घुमा के हुंदी है। ठीक है, चारे पासों घुमा के घूम के यानी कि आप खुद की करते हैं वेल्डिंग दे चारे पासे घूम के वेल्डिंग करते हैं। ठीक है, चारे पासे घूम के वेल्डिंग करते हैं तो एक ही है कि ये उस तरह ही है वर्टिकल हॉरिजॉन्टल। ठीक है, घूम के जी आप एक पाइप रखी, ठीक है, नीचे फ्लैट पोजीशन के विचों चक्या हूं घुमा के की कीती आप वेल्डिंग कीती है, यानी कि चारे पासे घूम के वेल्डिंग हुंदी जी उहनूं किहड़ी वेल्डिंग कहंदे आ 5G कहंदे आ। ठीक है, उस तो बाद आ गई 6G आ गई। ठीक है, 6G की हुंदा 6G हुंदी है जी ये की वेल्डिंग हुंदी है कि 45 डिग्री हुंदी अपनी। ठीक है, 45 डिग्री के उपर ये वेल्डिंग करी जाती है जी पाइप हुंदी आ। ठीक है, 45 दे मतलब डिग्री के उपर की आ पाइप रहिंदी आ, उस तो बाद की आ पाइप रहेगी पर की आ जिहड़ा अपना वेल्डर आ, ठीक है, जिहड़ी अपनी पाइप आ 45 डिग्री उत्ते रहेगी पर वेल्डर की है जिहड़ा एक वेल्डिंग करूगा। ठीक है, वेल्डर हुंदा वेल्डिंग करने वाला, वो की करूगा 45 के उपर आप घूमूगा वेल्डिंग करने वेले की करूगा आप घूम के वेल्डिंग करूगा। ठीक है, ये है 45 डिग्री से पर जी की है 6G वेल्डिंग होंगी है। ये वेल्डर की करता है 45 डिग्री के उपर रखता, ठीक है, पाइप नूं, उस तो बाद की है खुद आप उसके आले दुआले घूम के की करता है वेल्डिंग करता है। ठीक है, तो ये हुंदा अपना ये सीगियां 4 पोजीशन जिन्हां नाल आपां की आ पाइप की वेल्डिंग वगैरह कर सकते हैं। ठीक है, ग्रूव फिल्ट वेल्डिंग होंदी है जी ਜਾਂ ग्रूव वेल्डिंग, तो पाइप के विच ग्रूव वेल्डिंग ही होंदी है। आपां ग्रूव वेल्डिंग के बारे ही की कीती है अज गलबात कीती है। ठीक है, तो ये सीगियां अपनियां पोजीशनस पाइप दी। ठीक है, पाइप दी पोजीशन जिहड़ियां कि आपां अज ग्रूव वेल्डिंग राही कीतियां। बाकी तुहानूं जिहड़ा पिछली वीडियो दे विच आपां गलबात करी सीगी पाइप और प्लेट वेल्डिंग के बारे। ठीक है, तो अज उसका जिहड़ा दूसरा पार्ट सीगा पार्ट 2 जिहड़ा आपां उस दिन गल करी सी वो प्लेट वेल्डिंग के बारे गल करी सी। जिहड़ी अज गल करी आपां अज दी वीडियो नाल रिलेटिव आ वो किहड़ी है कि पाइप वेल्डिंग के बारे गलबात करी है। ठीक है, तो अज का जिहड़ा टॉपिक है इत्थे समाप्त होंदा। जेकर तुहानूं कोई भी किसी भी सवाल की जानकारी लेनी है तो अपने कमेंट बॉक्स में जरूर आंसर लेके क्वेश्चन लेके भेजो। थैंक यू।